हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एनिमल्स वर्ल्ड। और मैं शुभदीप आ चुका हूँ एक नया वीडियो के साथ। और आज मैं आप लोगों को पजीज को कैसे समर में केयर कर सके उसका ऊपर एक छोटा सा वीडियो शेयर करूँगा। अगर मेरा वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो पहला टॉपिक है कीप योर बजीज इन बिग केज। आप बजीज को बड़ा साइज के केज में रखिए। इससे क्या होगा, इससे जो आपका जो बजीज है वो अच्छी तरह से उड़ पाएगा, फ्लाई कर पाएगा अच्छी तरह से। अगर आप छोटे केज में 2 और 3 पेयर रखें तो उसमें बीमारी पड़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। दूसरा पॉइंट है एडेड ए बाथ। हम सभी लोग जानते हैं बजीज नहाना पसंद करती है, तो इसलिए समर के सीज़न में हमेशा बजीज की केज के अंदर नहाने के लिए बर्तन दीजिए। और नहाने का बर्तन 5-6 घंटे अंदर चेंज कीजिए। इससे क्या होगा, इससे बैक्टीरिया का जो इफेक्ट वो नहीं हो पाएगा। तीसरा जो पॉइंट है एडेड ग्लूकोज इन ड्रिंकिंग वाटर। समर में बजीज को जो ड्रिंकिंग वाटर आप लोग प्रोवाइड करोगे उसमें थोड़ा सा ग्लूकोज डी मिक्स करके दीजिए। इससे क्या होगा, इससे बजीज समर में बहुत ज़्यादा टायर्ड फील करते हैं। अगर ग्लूकोज प्रोवाइड करके वो टायर्ड को आप लोग कम कर सकते हो और एनर्जी हाई कर सकते हो ग्लूकोज के माध्यम से। चौथा जो पॉइंट है अवॉइड डायरेक्ट सनलाइट। बजिस की केज को ऐसा जगह रखिए जहाँ पर सनलाइट डायरेक्ट नहीं आ सकता। ट्राई कीजिए समर में बजिस को ठंड जगह में रखने। डायरेक्ट सनलाइट बजिस के लिए बहुत डेंजरस होता है समर के सीज़न में। फिफ्थ पॉइंट फूड्स। अप्रैल, मई एंड जून इस 3 महीने के लिए बजिस को एक फूड प्रोवाइड करना बंद कर दीजिए। जुलाई से फिर से एक फूड प्रोवाइड करें।